आपके पास अगर पोको X7 Pro 5G मोबाइल है दोस्तों, इसमें अगर आप रिंग टोन चेंज करना चाहते हैं, रिंग टोन चेंज करने के लिए सबसे पहले अपने सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद नीचे को स्क्रॉल डाउन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे रिंग टोन का ऑप्शन मिलेगा। इस पे जाने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे माई अकाउंट्स का ऑप्शन मिलेगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रिंग टोन का ऑप्शन फिर से मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारी रिंग टोन देखने को मिलेंगी। दोस्तों यहाँ से अपनी सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी लगाना चाहते हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पे ओके का ऑप्शन मिलेगा, ओके कर देंगे। उसके बाद आपके मोबाइल में भी रिंगटोन चेंज हो जाएगी। दोस्तों आप भी अपने मोबाइल में अगर रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो इसी प्रकार कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।